बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सूरह रहमान से मिलता है गले को फौरी आराम। और रहमान अल्लमल कुरान। जिस शख्स का गला ख़राब रहता हो या सीना तंग हो, थोड़ी सी देर में सांस फूल जाता हो, बुखार दमा हो, बिलखुसूस लेक्चरार या तकरीर करने वाले हजरात के लिए ये अमल बहुत कार आमद है। अमल: रोज़ाना इशा की नमाज के बाद 100 बार सूरह रहमान की पहली 2 आयात पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला इस मर्ज़ से निजात मिल जाएगी।